इन पंछियों की आवाजें बहुत ही खतरनाक हैं। सबसे पहले है लायर बर्ड, जो मिमिक्री करके बच्चों के रोने जैसी आवाज भी निकाल सकता है। सोचिए रात में इसे सुनकर क्या ही हालत होगी। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलियन बस्टर्ड। इनकी आवाज सुनकर ऐसा लगता है जैसे मार्केट में कोई डायनासोर का लाइट वर्जन ही आ गया हो। अगला है हॉर्न स्क्रीमर, जिसकी आवाज ऐसी है कि कानों को हिला के रख दे और दिल को दहला के। और फाइनली अब है पीहा, या मैं कहूं इसे खतरे की घंटी। इसकी आवाज सुनकर किसी के भी रोंगटे तो जरूर खड़े हो जाएंगे। ऐसा लगेगा कि अब तो जंग ही छिड़ने वाली हो।